दोस्तों, वेलकम टू बैक माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर रुकमपाल नॉलेज में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम लेकर के आए हैं आपके लिए मौसम चेंज होने के कारण सर्दी, जुखाम, खांसी, नज़ला जैसी परेशानी को दूर करने के लिए। तो दोस्तों, ये है हमदर्द जोशीना हर्बल कफ कोल्ड रेमेडीज। मतलब जो है हमदर्द जोशीना सिरप है दोस्तों। इससे सर्दी खांसी का हर्बल इलाज है ये, जिससे जोशीना खांसी और सर्दी के लिए क्यों पुराना भरोसेमंद सिरप है दोस्तों। इससे सर्दी के लक्षण आपको दिखाई देते हों या नज़ला के लक्षण हों या जो है खांसी जैसी शिकायत हो या गले में दर्द होना या गले में खरांश सी हो जाना, तो ये उस समस्या को दूर करता है। इसके 2 ढक्कन सुबह गर्म पानी के साथ और 2 ढक्कन शाम को गर्म पानी के साथ खाना खाने के बाद आप इसका सेवन कर सकते हो। बच्चों के लिए इसकी डोज जो है 5 ml और 2.5 ml सुबह शाम खाना खाने के बाद आप इसको पिला सकते हो। इससे जो है किसी भी प्रकार की खांसी हो या कफ चिपक जाता है पसलियों से, आंतों से, या चेस्ट इन्फेक्शन कर जाता है, उसके लिए इसका सेवन किया जाता है। ये दोस्तों, इसकी MRP की बात करूँ मैं आपसे, इसकी MRP जो 70 रुपये है। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर 60 या 65 रुपये का आसानी से मिल जाएगा। और इसकी ये जो है 100 ml का प्रोडक्ट आता है दोस्तों। और इसकी कंपनी की बात करूँ मैं आपसे, तो इसकी कंपनी जो है हमदर्द लेबोरेटरी इंडिया, ये इंडिया में ही आपकी इंडिया में ही बनता है और ये किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से आपको मिल जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर